छोटी वाली वाली नहीं, 10 नंबर की चाबी दे दी है छोटी वाली मुझे। 1 सेकेंड। बेटा फ्री हो रखा है। खांसी लगेगी। करके तो बर्बाद उधर पे कभी आराम से नीचे रख। ये तो हल्का ही है 50-60 किलो। हो गया
वटियाणो सो समझो इसे क्या करना है? खा ले भाई यार, मैं जा रहा हूँ, मैं नहीं करा रहा अब। ये तो बहुत